हेलो फ्रेंड्स। आज ना किसी का बर्थडे है। जिसका बर्थडे है मैं तो उसका नाम नहीं ले सकती हूँ, पर क्योंकि उन्होंने मना किया है तो वो जो चाहता है कि वो अपना बर्थडे कुछ अलग से सेलिब्रेट करना चाहती है। आज का दिन ये जो ख़ास उसका उसका जो आज का ये दिन है, इस दिन में वो चाहती है कि उसका सेलिब्रेशन कुछ बेज़ुबानों के साथ किया जाए, जिसकी बहुत हमारी मदद की ज़रूरत है, प्यार की ज़रूरत है। तो चलिए आज देखते हैं कि वो बर्थडे सेलिब्रेशन कैसे हो रहा है। तो चलिए मेरे साथ। तैयार हो गया हमारा लंच। देखो ये सुबह सुबह बन के आ गया। राइस और चिकन को हमने एक साथ बॉईल कर लिया। ये देखो हमारा टेडी भी सूंघने आ गया। क्या है, कौन सा खाना है, कैसा है इसका स्वाद, हमें भी देखना है ना। तो ये देखो ये थोड़ा थोड़ा करके थोड़ा सा खा भी रहा है। तो चलो इसको थोड़ा दे देते हैं। चलो हमने प्लेट में टेडी को दे दिया और बाकी रख देते हैं। शाम के 5 बज चुके हैं। हम पहुंच गए खाना देने के लिए। जिसका बर्थडे है ना वो खुद ही सर्व कर रहे हैं। देखो बच्चे लोग कितने अच्छे से खा रहे हैं। देखो इसका लड़ाई कौन देख रहा है। आए चुटकी आए। सब डॉग्स कितने अच्छे से खा रहे हैं। हाँ थोड़ा इधर उधर भी हो रहा है, पर कोई बात नहीं। इन लोगों के लिए ही तो सेलिब्रेशन है। तो हमने ऐसे प्लेट रख दिया है, सब खा रहे हैं। अच्छा लग रहा है ना देख के, कितना सुकून मिलते हैं कि जब ये लोग ऐसे खाना खाते हैं, देखकर भी दिल भर जाता है। देखो कैसे दुम हिलाते हुए इधर उधर ये लोग जा रहा है। मुझे तो बहुत ही मज़ा आ रहा है। बस ख़त्म हो गया फिर कभी। तो आपने देखा कैसे ये सेलिब्रेशन हुआ है। इसी छोटी सी वीडियो के दौरान हम जो संदेश फैलाना चाहते हैं कि ये जो बेज़ुबान है इसको प्यार कीजिए, एक प्रेम का, एक मानवता का जो संदेश है वही हम फैलाना चाहते हैं, ताकि उससे ये जो बेज़ुबान है उसका भी मदद हो जाए, उसको प्यार मिल जाए और हमसे कुछ थोड़ा सा पुण्य भी हो जाए। तो उम्मीद करते हैं कि हमारी ये छोटी-सी जो प्रयास है, ये छोटी-सी वीडियो के दौरान आप लोगों को अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं अगले किसी और दिन में और किसी वीडियो में। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना। बाय।